जो घर च वापस आई है तो ए पिछे ओरी कोई ना कोई स्कीम तो जरूर होनी। मैं उन्हें समझ गई सी पापा जी, ते मैं ओदी स्कीम तो उत्ते दी एक स्कीम लाती। उत्तों दी स्कीम? हां जी पापा जी, ओ जित्थों आई सी ओनू उत्थों खिसकाता सी। बस उन्हों डीक इस गल दी है कि अगे की हुंदा है। पर जे उन्हों कोई लभदा लभदा इत्थे आ गया फिर? हां ए भी गल है, पर एक गल दा ध्यान रखना है कि ओदे बारे कोई भी पुछे या उन्हों कोई लभण आवे तो असीं सारयां ने इदां विहार करना है जिवें सानू कुछ पता ही नहीं। किसे नूं भी साडे उत्ते शक नहीं होण देना, ठीक है? भाभी जी मतलब एक्टिंग करनी है वो आपां झंडे कढ दांगे, दसो सही करना की है। ते भुआ जी एक गल दा तुसीं खास ख्याल रखना है। हाँ दस पुत, तुसीं थोड़ी थोड़ी देर बाद सवरीन नूं कॉल करते रहना। ठीक है, मैं 10-10 मिनट बाद ना उन्हूं फोन करती रहांगी जी। ते पापा जी तुसीं तुसीं उत्तों उत्तों ही पार्टी प्रधान नाल गल करते रहो सवरीन दे बारे। पर ओदे नाल की होऊ पुत्र जी? ओदे नाल उन्हां नूं शक नहीं होगा साडे ते कि असीं भी कोई साजिश कर रहे। ओ गल तां ठीक है पुत्र जी, पर एक गल होर है। की गल पापा जी? हाँ जो कुछ भी असीं कर रहे हैं वो ठीक है, कुछ गलत तां नहीं होगा? वीर जी गल तां मेरे दिमाग च भी यही आ रही है, घर तां असीं भी सवरीन वांग ही रहे हां, ऐदां किसे नूं बन के रखना कोई ठीक गल तां नहीं है। भुआ जी पापा जी तुसी अपने दिमाग ते बोझ ना पाओ, नाले ए चाल तां सवरीन दी सी ना ते असीं तां उहनूं उहदी चाल दा बराबर जवाब दे रहे हां, पर वो भी मजबूरी च ताकि ओदी चाल नाल किसे नूं नुकसान ना होवे, क्योंकि कुछ चंगा करन लई बुरे नाल बुरा भी बनना पैंदा है कदे कदे। पर पुत मैनूं ठीक नहीं लग रहा। भुआ जी तुसी वाहेगुरु जी ते मेरे उत्ते भरोसा रखो, भुआ जी सब ठीक होगा। बस हुण देखना है कि अगे हुंदा की है, बस असीं उस सवरीन तो दो कदम अगे रह के चलना है हुण, ते उहदे च मैनूं तुहाडे सब दा साथ चाहीदा है। कि तुसी सारे इहदे च मेरा साथ दोगे? ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਿਆ ਪ੍ਰਣਾਲੀ ਦਾ ਭਾਰ ਸੀ, ਅੱਜ ਉਹਨੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਹਥਕੜੀਆਂ ਕਿਉਂ? ਸਾਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ, ਸਾਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦਿਓ। ਮੈਡਮ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕੀ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ? ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਕਿੰਨਾ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬੰਦ ਕੀ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਧੱਕੇ ਨਾਲ। ਕੀ ਇਹ ਸੱਚ ਹੈ ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ, ਕਿਉਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਇਨ ਮਾਹੌਲ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪਿਆ? ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਵਾਲ ਦਾ ਹਜੇ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ। ਕਿਉਂ ਹੁਣ ਸ਼ਰਮ ਆ ਰਹੀ ਹੈ? ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ਰਮ ਸੀ ਨਹੀਂ ਆਈ? ਕਿਉਂ ਆਪਣੀ ਨੂੰਹ ਤੇ ਇੰਨੇ ਅਤਿਆਚਾਰ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ? ਕਿ ਇਹੀ ਰਿਵਾਜ਼ ਹੈ ਬਾਜਵਾ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਕਿ ਨੂੰਹਾਂ ਨਾਲ ਅਤਿਆਚਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ? ਸਾਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦਿਓ। ਤੁਸੀਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਿਓ, ਇਸ ਕੇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਖਬਰਾਂ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਨਾ ਵੇਲੇ ਆ, ਭਾਵੇਂ ਸਾਰੇ ਦਿਨ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾ ਲਓ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ।
ਲੈ ਸਵਰੀਨ ਤੇਰੀ ਜਿੱਤ ਦੇ ਨਾਮ। ਇਹ ਗਿਰਗੀ ਬਾਜਵਾ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਥੱਲੇ। ਮੰਮੀ ਤੁਸੀਂ ਅਜੂਨੀ ਤੇ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਦੇਖੀ ਸੀ? ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਘੱਟ ਤੇ ਸੰਤਰੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗਦੇ ਸੀ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਮਜ਼ਾ ਹੀ ਆ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਵੱਡੇ ਆਏ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢਣ ਵਾਲੇ, ਦੇਖ ਲਓ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਘਰੋਂ। ਮਜ਼ਾ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਆਇਆ ਪਰ ਉਹ ਅਜੂਨੀ ਉਹਨੇ ਕਿਹੜਾ ਘੱਟ ਜ਼ੋਰ ਲਾਇਆ ਸੀ ਸਾਡੀ ਸਕੀਮ ਫੇਲ ਕਰਨ ਲਈ। ਪਰ ਵਿਚਾਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕੁਛ ਹੋਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਤਰਸ ਜਿਹਾ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਉਹਦੇ ਤੇ। ਲੈ ਚੁਲਬੁਲੀ ਐਸ਼ ਕਰ ਦੋ ਵੀ। ਦੱਸਾਂ ਥਾਣੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਬਹੁਤ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕੰਮ ਕਰਾਏ ਨੇ। ਦੂਰੀ ਬਾਈ ਤਾਇਆ ਜੀ ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈ ਤਾਂ ਦੱਸੋ, ਏਦਾਂ ਹੱਥ ਤੇ ਹੱਥ ਧਰ ਕੇ ਬੈਠਣਾ ਤਾਂ ਗੱਲ ਨੀ ਬਣਨੀ। ਉੱਤੋਂ ਸਵਰੀਨ ਘਰ ਚ ਵੜ ਕੇ ਬੈਠੀ ਆ ਤੇ ਅਜੂਨੀ ਭਾਬੀ ਤੇ ਭੂਆ ਜੀ ਕੱਲੇ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਪੱਕਾ ਪਤਾ ਸਵਰੀਨ ਨੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਹਰਕਤ ਕਰਨੀ ਜ਼ਰੂਰ ਆ। ਨਹੀਂ ਜੁਗਨ, ਅਜੂਨੀ ਜੀ ਨੂੰ ਕੋਈ ਖਤਰਾ ਨਹੀਂ, ਖਤਰਾ ਤੂੰ ਸਵਰੀਨ ਨੂੰ ਹੀ ਸਮਝ। ਅਜੂਨੀ ਜੀ ਘਰੇ ਨੇ ਤੇ ਹੱਥ ਹੱਥ ਰੱਖ ਨਹੀਂ ਬੈਠਣ ਲੱਗੇ। ਹਾਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਸਹੀ ਹੈ ਪਰ ਹੁਣ ਤਾਂ ਸਵਰੀਨ ਦਾ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਉਹ ਵੀ ਚੁੱਪ ਨਹੀਂ ਬੈਠੂਗੀ, ਉਹ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕਰਤੂਤ ਤਾਂ ਕਰੂਗੀ ਜ਼ਰੂਰ। ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ, ਆਪਾਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਸੀ ਸਾਰਾ ਕੁਝ। ਜਸ਼ਨ ਬਾਈ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਇਹੀ ਤਾਂ ਗਲਤੀ ਹੋਈ ਆ, ਜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਦਿਮਾਗ ਚੱਲਿਆ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਹੁਣ ਸਲਾਖਾਂ ਪਿੱਛੇ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਸਵਰੀਨ ਹੋਣੀ ਸੀ। ਨਹੀਂ ਜੁਗਨ, ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਨਾ ਦੱਸਣ ਲਈ ਪਾਪਾ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਐਵੇਂ ਪੁਲਿਸ ਘਰ ਚਾਹੀ ਤਾਂ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਬਦਨਾਮੀ ਹੋਊਗੀ। ਪਰ ਭਾਜੀ ਇੱਜ਼ਤ ਹੁਣ ਵੀ ਕਿੱਥੇ ਬਚੀ ਹੈ? ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਹਲੇ ਵੀ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਜਾਂਦੀ ਆ ਸੋਚ ਸੋਚ ਕੇ। ਇੰਨੇ ਸਾਲਾਂ ਤੱਕ ਮੈਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਜਨਾਨੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ। ਪਾਪਾ ਜੀ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸੋਚੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਬੈਠੇ? ਬਸ ਤੁਹਾਡੀ ਮੰਮੀ ਜੀ ਦੀ ਯਾਦ ਆ ਗਈ। ਸਾਡੇ ਵਿਆਹ ਦੇ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂਆਤੀ ਦਿਨ ਯਾਦ ਆ ਗਏ। ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਜਣੇ ਸਾਡੀ ਝੋਲੀ ਚ ਪਾਏ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਪੁੱਤਰ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਮੰਮੀ ਜੀ ਦਾ ਇਹ ਸੁਪਨਾ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਜਣੇ ਪੜ੍ਹ ਲਿਖ ਕੇ ਚੰਗੀਆਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਤੇ ਲੱਗੋ, ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੁਲੰਦੀਆਂ ਹਾਸਲ ਕਰੋ। ਪਰ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਪਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮੰਮੀ ਜੀ ਦਾ ਉਹ ਸੁਪਨਾ ਪੂਰਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ। ਪੁੱਤਰ ਜੀ ਸਿਆਸਤ ਤੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਸੁਪਨੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਦੇਖੇ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਸਿੱਧੀ ਸਾਦੀ ਤੇ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜੀਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਅੱਜ ਮੁੜ ਕੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਦੇਖਦਾ ਤਾਂ ਇੰਨੀ ਉਮਰ ਲੰਘਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਪਰ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈ? ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਅਸੀਂ ਥੋੜੀ ਕਰਨਾ ਮੰਮੀ ਜੀ, ਥੋੜੀ ਕ ਦੇਰ ਉਡੀਕ ਕਰਦੇ ਆ, ਅਜੂਨੀ ਨੂੰ ਕਰਨ ਦਿਓ ਹੁਣ ਵਾਰ। ਬਹੁਤੀ ਤੱਤੀ ਨਾ ਹੋ, ਅਜੂਨੀ ਬੜੀ ਤੇਜ਼ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੱਤੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਮੰਮੀ, ਬਸ ਅਜੂਨੀ ਦਾ ਇਹੀ ਭੁਲੇਖਾ ਤਾਂ ਕੱਢਣਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਬੜੀ ਤੇਜ਼ ਹੈ। ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਸਵਰੀਨ ਕੋਲ ਉਹਦੇ ਹਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦਾ ਜਵਾਬ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਵਾਰ ਕਰੀ ਜਾਵੇ ਤੇ ਜਵਾਬੀ ਵਾਰ ਨਾ ਦੇਵੇ। ਇਸ ਵਾਰ ਨੀ ਮੰਮੀ, ਮੈਂ ਹਰ ਵਾਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਦਾਂ ਦਾ ਹੀ ਸਲੋਕ ਕਰਾਂਗੀ।
मैं उन्हूं वार वार हारदिया देखना चाहनी हाँ, उहदे चेहरे ते डर देखना चाहनी हाँ। मैं चाहनी हाँ कि वह रोए पिटे ते फिर मर जावे। आओ बैठो। वकील साहब, मैं सरदार नवदीप सिंह बाजवा दी नूं। मैनू पता, दसो। सर, प्रॉब्लम थोड़ी वड्डी है, पर ऐसा है कि इन सारे ने मेरे कोल बहुत गैर कानूनी काम कराए ने। ए मेरे नाल बहुत माड़ा सलूक करते सी, मैनू मारदे कुटदे सी। तो वाकई बड़ा सीरियस है। हाँ जी सर, ते हुन बस उन्हें जमानत करवानी है। देखो मिसेज बाजवा, केस बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। फ्रॉड स्कैम, डोमेस्टिक वायलेंस, ये सब चार्ज लगे ने उहदे विच। पर नहीं सर, ये सब कुछ निरा झूठ है, ये कुछ भी सच नहीं है। जे झूठ है तो तुसी मैनू सबूत दियो ना, मैं जज साहब अगे पेश करांगा। सबूत? पर सर, सबूत तो मेरे को है नहीं, मैं हम सबूत कितों लिया। फिर देखो समझो गल, जो तो तक साडे हाथ कोई सबूत नहीं ना हो सकते, वो तो तक जो भी चार्ज लगे ने ना वो सारे सच ही मने जाने ने। पर सब हसे कुछ तो कर ही सकते होवांगे ना उन्होंने। मैं कुछ नहीं कर सकता। डोमेस्टिक वायलेंस का मतलब समझते हो तुसी? घरेलू अहिंसा। बीबिया दी इहदे विच सब तो पहला जज साहब सुनदे ने, फिर वो तुहाडी बीबी, मेरा मतलब थोड़ी दराणी, वो तो आप होम मिनिस्टर ने। मैं कुछ नहीं कर सकता, इम्पॉसिबल केस है थोड़ा, और खास करके बाजवा साहब की जमानत नहीं हो सकती। देखो सब, जे तो गल पैसे दी है तो बस थोड़े बड़े बंदियां दे एक ही प्रॉब्लम है सारे ने। तुसी हर चीज नूं पैसे ना टैग लाके क्यों देखते हो? मैडम गल नूं समझो, कुछ नहीं हो सकता। केस बड़ा सीरियस है, ते उतो कानून भी बड़े सख्त ने। तुसी घबराओ ना, एक काम हो सकता है। ओके सर। इस जज साहब की इन्वॉल्वमेंट बहुत जरूरी है, जे वो करना कुछ ना कुछ हो सकता। मैं तुहानू एक जज साहब का नंबर देना, वो डिस्ट्रिक्ट लैवल के जज साहब ने, तुसी एक दफा उन्होंने जाके मिलो। मैनू उम्मीद है तुहाडे सारे काम ठीक हो जाएंगे, वो थोड़ी मदद भी करेंगे। आ लो नंबर, मैं दिना तुहानू, ठीक है? हाँ जी सर, बोलो सर। 9815154। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। इज ऑफ मेर ऑल राइट। बीते पुत बन के साइन करो इस फाइल ते, नहीं तो करिए सेवा थोड़ी पुलिस वाली। ये की है? बहुते सवाल जवाब नहीं करने मेरे नाल, सीधी तरह अपने जुर्म कबूल करो ते साइन कर दो इस फाइल ते, बच जाओगे मेरे डंडिया तो, नहीं तो फिर। जब असी कुछ किया ही नहीं फिर क्यों साइन करिए? मनना तो पऊगा तेनू, तेरी आकड़ मैं नहीं चलनी। हूं चार दिन तो इतने ही कटोगे, साइन करो सीधी तरह। थानेदार साहब, तुसी एदा धक्का नहीं कर सकते। लैके तो मैं ही आया तुहानू धक्के नाल, फिर की कर लिया मेरा? सीधी तरह साइन करो। जिहे जी गल है तो नहीं करते असी साइन, जे हूं धक्का किया ना। मैं तेरी शर्त मनने लई तैयार। पर इस गल का की भरोसा कि तू भी अपनी शर्त मनेगी? नहीं मुकरेंगी अपनी जुबान तो? ले देख लिया जूनी,
हुन तेरे कोल कोई चारा ही है नहीं। हुन ता तू बस कोशिश ही कर सकती है, की पता फिर मैं मन नहीं जावा। चल अजूनी बाजवा, दे अपने परिवार ले कुर्बानी। उदा ये गिलास ना गिलास ता असी भी खड़कौना है ना सवरीन, चेयर्स करना ता बनदा है ना। जे बच गई ठीक है, जे गड्डी चढ़ गई साड़ी पार्टी ता फिर भी बनदी है ना। नहीं नूरन, ये दी गल ना मन्नी। हे सवरीन, हे ते भरोसा नहीं किया जा सकता। तेनू की लगता जे तेनू कुछ हो गया ते बाजवा परिवार नू बचा लेंगे? नहीं, कदे भी नहीं। बकवास बंद कर बुढ़िए। जे मैं सारिया नू दुखी कर दिया फिर भी हिक ठोक के कर दिया, तेरी मास्टरनी दा कुछ करन जोगी है नी। नहीं नहीं रानी, इन्हें की टिकना अपनी जबान ते, धोखा देना तेरी आदत है। जे धोखा नहीं देगी तो जितेगी किवें? नाले पुत सोच, जे तेनू कुछ हो गया तो बाजवा परिवार का की बनेगा? जे तू हुण मुंह खोलिया ना तो मैं तेरी पक्का जान कट देनी है। ते अजूनी तू तू सुन ले, जे तू बच गई ते पक्का सारे जने बाहर आ जाएंगे। तेरा दिमाग ता नहीं खराब हो गया सबरीन? अपने बैरियां नो जान करेंगे? नहीं मम्मी जी, हुण अजूनी नू दिखाना ही पैना है कि मैं किन्नी बुरी हूं। मैं ता शुरू तो ही यही सोचिया सी। जा जूनी, दिता तेनू मौका, जे तू बच गई ते सारे बार, जे तू ना भी बच करी वाहे गुरु। बाहर तो सारे आने ही आने। एक ही होया, जूनी मैडम तो एकदम गर्म हो गई। अपनी औकात भूल गई है जूनी? पागल हो गई है? मत्था घूम गया है तेरा? करा थर दर्द सबरी। जे उठे किसे एक डंडा भी बचिया ना तो मैं तेरा ओ हाल करूंगी जो तू कभी सोचिया भी नहीं होना। जा, मैं नहीं खेलती कोई खेड़, पर तेनू दिनिया में 24 घंटे दिते। तेनू 24 घंटे जे बच सकती है तो बच ले। दिमाग खराब हो गया तेरा? थानू 24 घंटे तो बाद ही पता लगूगा, जदो सारे बाहर आने ते तू जाएगी अंदर। चौबी घंटे अजे तक तुसी किसे नूं भी कुछ नहीं कहना। अगे की करना है मैं थानू दसांगी।
पर मैंने चेक करने तो बाद डॉक्टर साहब ने कहा कि मैं हूं बिल्कुल ठीक हाँ। उस तो बाद मैं इत्थे आ गया क्योंकि मैडम मैंने पता लगा कि मेरी जान बचाने वाले तुसी हो, तुसी मेरी जान बचाई। देखो असी तो बस तुहानू बचाने की कोशिश की, बाकी तुहाडे ते मेहर तो वाहिगुरु जी ने की, तुहाडा तो दूजा जन्म होया। पर तुहाडी कोशिश करके अज मैं जिंदा हाँ। मैं खबर भी देखी है कि तुहाडे परिवार नाल इसलिए की हो रहा है। हाँ दलवीर, सबरीन दे कोले इस वेले बहुत वड्डी ताकत है, ते मेरे कोल ओदे विरुद्ध सिर्फ एक ही सबूत है, ते ओ तुसी। हुण तुहाडी गवाही ही सारा पासा उल्ट कर सकदी। अजूनी मैडम, मेरी ये जान तुहाडी दित्ती होई है, चाहे जान चली जावे तुसी सिर्फ मैनू ये दसो कदों किथे जाके की गवाही देनी है। ले सबरीन, हो गया तेरा खेड खत्म। कल सबरीन ने करे प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी, तुसी उत्थे टाइम सिर पुजो, उत्थे सारी प्रेस भी होगी, ते सब सच थोड़े मुंहो सुनेंगे। बस ठीक है जुनी मैडम, हुण मैं एक एक गल दसांगा उत्थे जाके। नूर रानी, एक ही ड्रामा करती पई है। ड्रामे करन च तां इह शुरू तो ही माहिर है भुआ जी। आज ते ड्रामा करके सारा दी हमदर्दी लेना चाहती है। पर तुसी फिकर ना करो भुआ जी, इस बार एदी काट दी हांडी नहीं चढ़न देनी असी। तू पूरा फिकर ना कर सबरीन, तू बाहर जा। बस एक गल दा ख्याल रखी कि बाजवा परिवार दी इज्जत तेले दे बराबर भी ना बचे। तेला छड्डो, चुंडी वट्टे भी नहीं पुछना हुण उन्हां नूं किसे ने। तुसी देखी जाओ बस, बस किते आ मास्टर ने कोई ड्रामा ना कर दवे एन मौके ते। मैं थानेदार नूं ऐसे काम ते लाया है, ते कह दित्ता है जे ओ बहुती वकीलनी बन के आवे जां कोई सबूत लेके आवे पुठे पैरी वापस भेज देने, ते उसे वेले सानूं सारा कुछ दस दवे। आ हुई ना गल, उन्हें एदा ही सूत आना है। बीबी जी, बीबी मंत्री जी, बार प्रेस वाले भी आ गए ने। नूरानी, तेनू पक्का यकीन है कि इस बारे दी बाजी पुठी ते साधी सिद्धी पऊगी? हां जी भुआ जी, इस बार असी इस सबरीन तो दो कदम नहीं सगो चार कदम अगे रहना है। ठीक है। तो फोन क्यों नहीं मिल रहे? वो अजीब, उस दलवीर का फोन तो बंद आ रहा है। उन की होगा फिर? किस तरह की ज्यादतियां कीतियां? की तुसी घरेलू हिंसा दे भी शिकार हो चुके हो? क्योंकि आज तक मेरा हर काम थोड़े हित विच ही किता है। मैं कदे कोई भी कपड़ा नहीं किता, ओदे करके सारे परिवार वाले ने मेरे उत्ते किन्ने जुल्म किते, घरेलू हिंसा दा शिकार होना पिया मैनू, ताकि मैं उन्हां दी गल मन लवां ते ओ मेरी कुर्सी दा नजायज फायदा चुकन। पर घरेलू मसला ता दाज दी मांग तो शुरू हुंदा मैडम जी, कि इन्हां ने भी तुहाडे कोल दाज मंगिया सी। मैं ता जदों दी व्याही आई आ अपने पेके घरों पैसे लिया लिया के दिंदी रही आ इन्हां नूं। थोड़े सारिया दे सामने जशन बाजवा नूं छोटे सरदार जी दे नां ते मशहूर किया सी इन्हां ने, करदे करोंदे ता ओ कख नहीं सी। मतलब इन्ने साल तो तुहाडे नाल इन्ना माड़ा सलूक हो रहा ते तुसी आज तक कदे किसे नूं कुछ नहीं दस्या? ए प्रेस कॉन्फ्रेंस तां पहला भी हो सकदी सी ना मैम? पहला तां मैं भी चुप सी ते मेरे पेके घर वाले भी, सानूं लगदा सी कि ए बस दाज दे ही लालची है। पर हुण तां पानी सिरों उपर लंघ गया जदों इन्हां दा लालच इन्ना वध गया कि ए सारे मैनूं जनता दे पैसे विच भी कपड़ा करन लई मजबूर करन लग पए सी। देख नूरानी, असी की नहीं कीता इहदे लई,
की बकवास करी जाती है, मैं पूछती हूँ। सब नू जिन्ना मर्जी दुध पिया दो, पर वो अपनी डंग मारन की फितरत नहीं छड़ता। भुआ जी ओनू पिलाया दुध भी जहर ही बनता है। हाय हाय रब्बा, देख नू राणी किवें समानू टाकियां लाउंदी पई है। मैं पूछदी हां जरा जाके। नहीं भुआ जी, हजे इनू कुछ नहीं कहना, जे असी कुछ भी बोलिया तो वो साडे ते ही उल्ट पै जाना है। तुसी समझो इस गल। किन्ना कुफर तोलती पई है, सारे परिवार की इज्जत बर्बाद करती। असी इत्थे खड़के सुनदे रहिए, मैं तो नहीं सुनदा। नहीं भुआ जी, सुनता मेरे तो भी नहीं हुंदा, पर असी कर भी की सकते। जब तक साडे हाथ च कोई सबूत नहीं है, असी सबरीन दे विरुद्ध कुछ नहीं कह सकते। भुआ जी उतरो, उधरों दलवीर का फोन भी नहीं लग रहा, ओदे नाल गल भी नहीं हो पा रही। मैनू लगता है कि मैनू ही जाना पैना है उत्थे, क्योंकि साडे कोले आखरी मौका है इस कॉन्फ्रेंस दे विच सबरीन दा पर्दाफाश करन दा। देख तां तुसी सारिया ने लियाई है, पर मैं तुहानू सारिया नू फिर भी एक बार दस देनी कि किद्दां इस सबरीन ने अपनी ताकत से अपने औहदे दा गलत इस्तेमाल किया, किद्दां इन्हें सारे कपलियां दा इल्जाम बाजवा परिवार उत्ते लाया, किद्दां इन्हें पापा जी दी उंगलियां दे निशान ते उन्हां दे साइन भी नकली बनवाए, ते अपने सारे गलत करतूतां दा इल्जाम पापा जी उत्ते लाया, सारे बाजवा परिवार उत्ते लाया। हुण तां सारे सबूत तुहाडे सामने ने ना, तुसी सब ने अपने अखां नाल वेख्या, पर हां इह गल कल्ली मैं नहीं, पार्टी प्रधान नूं भी चंगी तरह पता है इस सबरीन दे किरदार बारे। क्यों पार्टी प्रधान? अंजुनी मैडम दी गल बिल्कुल सही है, पार्टी तां सबरीन कौर बाजवा नूं बाल विकास ते भलाई महकमा देना चाहुंदी सी, ओ भी बाजवा साहब दे कहन ते, पर इसने किसे कटिया बजारू कुड़ी कोलों रस्ते ही जख्मी होके डिगण दा नाटक करवाया, ते जदों मैं उस कुड़ी दी मदद करन लई गया ते इसने मेरी गलत फोटोआं खिंचीआं ते मैनूं ब्लैकमेल भी कीता, ते मेरे कोलों गृह मंत्री दा अहुदा धक्की नाल हासिल कीता।